हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय व्लॉग बोल सकते हो या मिनी व्लॉग बोल सकते हो। इसमें मैं आपको सिर्फ एक छोटा सा नोटिस देना चाहती हूँ, मतलब इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। वो ये है कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि कितने पैसे लगते हैं आपको कैबिन क्रू बनने के लिए। तो फिर मेरे को ये चीज़ बहुत क्लियर करनी है सब लोगों को कि कैबिन क्रू बनने के लिए अगर आप ऐसे वे में पूछ रहे हो कि आपको कौन से इंस्टीट्यूशन में जाना चाहिए, क्या जाना चाहिए, तो मैं आप लोग को क्लियरली नो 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 बोलूँगी कि बिल्कुल भी कोई इंस्टीट्यूशन पे पैसे वेस्ट मत करो यार। वो लोग आपसे कुछ छोटा अमाउंट नहीं मांगते, वो बहुत बड़ा अमाउंट मांगते हैं, 70,000, 1 लाख, 2 lakhs। सो मुझे लगता है ये वेस्ट ऑफ मनी है जब आप लोग आफ्टर 12th अप्लाई कर सकते हो। और मुझे लगता है कि आप लोगों में उतनी कैपेबिलिटी है कि आप लोग अप्लाई कर जाओगे, आप लोग सेलेक्ट हो जाओगे। तो फिर आप लोग क्यों नहीं अपने आप पे थोड़ा भरोसा करते हो? थोड़ा सा भरोसा खुद पे करो और ऐसे ही अप्लाई करके देखो। अब श्योरली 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 आप लोग सेलेक्ट हो ही जाओगे। मैं खुद हो गई सेलेक्ट, तो आप लोग तो हो ही जाओगे फॉर श्योर। और अगर आपको कोई भी डाउट हो या फिर आप वहाँ इंस्टीट्यूशन में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन ही देंगे ना, आपको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए आप कमेंट सेक्शन में डालो, मैं आपको वो बताऊंगी। क्योंकि वो इंस्टीट्यूशन वाले आप लोग से सिर्फ पैसे खाएंगे, कुछ नहीं। आफ्टर सिलेक्शन ही आपको सिर्फ कंपनी में 50,000 रुपीज़ आपकी ट्रेनिंग फीस देनी होती है। वो भी उसका एक प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट बनता है, उस कॉन्ट्रैक्ट का आप साइन करते हो तभी आप वो 50,000 रुपीज़ किसी को दोगे। तो अगर आप लोग को कोई नॉर्मल कॉल्स आते हैं, क्योंकि आप लोग ना ऑनलाइन गूगल पे कुछ कुछ जगह सर्च करते हो, तो वहाँ पे आप ना अपने नंबर्स दे देते हो, आप लोग को पता नहीं रहता, क्योंकि ऐसा मेरे साथ पर्सनली हो चुका है। तो फिर वो लोग आपको कॉल करते, वो लोग आपको बोलते 1 लाख 1.5 लाख लगते हैं और हम आपको पक्का पक्का कैबिन क्रू बनवा देते हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। मेरी खुद की बहुत सारी फ्रेंड्स ने ऐसी जगह पे पैसे वेस्ट किए हैं। और मैंने तो मेरी एक फ्रेंड है जिसने इतना पैसा वेस्ट किया, उसके बाद उसका नहीं हुआ तो वो उन लोगों से लड़ने चली गई कि आप लोगों ने पैसे लेने टाइम तो ऐसा कुछ नहीं बोला था। तो उन लोगों ने बोला कि आप कैबिन क्रू नहीं बन पा रहे हो तो आप ग्राउंड स्टाफ के लिए अप्लाई करते हो। दिस इज़ सो अनफेयर। आप लोग ने पैसे लेने टाइम तो ऐसा बोला नहीं, तो फिर अब आप कैसे बोल सकते हो? तो फिर आप पैसे वेस्ट मत करो। उनको आपके पैसों की वैल्यू नहीं है, लेकिन आपको खुद को तो पता है ना कि वो पैसे कितने मैटर करते हैं आप लोगों के लिए। तो अगर आप लोग को कोई भी डाउट हो तो उन लोग पे भरोसा करने से पहले ना आप मेरे कमेंट सेक्शन में डाल दो अपने क्वेश्चंस, अपने जो भी डाउट है, मैं उन लोगों को सॉल्व करूँगी। और मैं नहीं चाहती कि आप लोग कहीं पे भी पैसे वेस्ट करो। टचवुड, मैं बहुत लकी थी कि ये इन्फॉर्मेशन जो मुझे खुद में थी कि अपने पैसे कहीं पे भी वेस्ट नहीं करने हैं। तो मैंने ये गलती नहीं की, मैंने अपने आप पे भरोसा किया। और लेकिन मैंने बहुत सारे अपने बाकी फ्रेंड्स को देखा है जिन्होंने ये गलती की है, और मुझे इतना गंदा लगता है उन लोग पे, इतना बुरा लगता है कि उन बेचारों के इतने पैसे वेस्ट हो गए। मैं नहीं चाहती कि मेरे व्यूअर्स के, मेरी फैमिली के इतने पैसे वेस्ट हो। तो आई वांट कि आप लोग थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन लो, थोड़ा शांत हो जाओ, पीसफुली सोचो कि ये इतने पैसे कितने ज़्यादा मैटर करते हैं हम लोगों के लिए। तो फिर अपनी हार्डवर्क इतने आसानी से मत जाने दो, अपने पेरेंट्स का हार्डवर्क इतने आसानी से मत जाने दो। अपने आप पे भरोसा रखो, हो जाएगा। जो भी क्वेश्चंस है, जो भी डाउट है, वो मेरे कमेंट सेक्शन में डालो, किसी से भी पूछ लो, और जहाँ से आपको सेटिस्फैक्शन मिले वहीं करो। लेकिन पैसे अप्लाई मतलब मत दो पैसे। ये आफ्टर 12th है, बिना कोई कोर्स के वो लोग आप लोग को मांग रहे हैं। उनकी क्राइटेरिया में कोई कोर्स नहीं लिखा। अगर कोई कोर्स लिखा होता तो हम लोग खुद वो कोर्स करते, लेकिन जब वो कोर्स लिखा ही नहीं है कोई, तो हम क्यों करें? ठीक है, तो अपने पैसे वेस्ट नहीं करना है। अगर आपको ऐसा कोई कॉल आए तो प्लीज़ उनको भी क्लियरली बोल देना कि हमें पता है, हमें मत बताओ, ठीक है? और सिर्फ कंपनी को ही पैसे देने, वो भी प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट के बाद। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मैं ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोस आप लोग के लिए बनाती रहूँगी। तब तक के लिए टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ, अच्छे से खाओ पियो, अपना ध्यान रखो और ऐसे स्कैमों से दूर रहो। सो या बाय।